નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ સાત ની છે નવી પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના

तो अं तक सारांश आप दिए प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्न के सही विकल्प चुनकर चौरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर एक शब्दार्थ के गलत जोड़ पहचानिए तो भस्म कचरा नंबर बे हिल मिल चलना मुहावरे का सही अर्थ होता है सहयोग करना नंबर तर अनाज फटकने का जहाज शब्द समूह के लिए एक शब्द कौन सा है सुप नंबर चार तुलसी हाय गरीब की कबू न खाली जाए मुंह ढेर के चाम से लोह भस्म हो जाए इस दोहे से जो चीज नहीं मिलती है उसे ढूंढिए तो हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए नंबर पाँच सही शब्द ढूंढिए गांठ प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक सज्जन लोग अपनी संपत्ति का उपयोग कैसे करते हैं तो सज्जन लोग दूसरों का भला करने में अपनी संपत्ति का उपयोग करते हैं नंबर बे हम गरीब लोगों की मदद कैसे कर सकते हैं हम गरीब लोगों के बच्चों को पढ़ाकर उनकी मदद कर सकते हैं हम पढ़ाई में आने वाली उनकी समस्याएँ दूर करें नंबर तर तुलसीदास सबसे हिल मिलकर रहने को क्यों कहते हैं तो हिल मिलकर रहने से आपस में प्रेम भाव बढ़ता है किसी से वेर विरोध नहीं होता सब एक दूसरे को सहयोग देते हैं तुलसीदास जी इसलिए नहीं नदी और नाव के संयोग की तरह हिल मिलकर रहने के लिए कहते हैं नंबर चार रहीम प्रेम का धागा तोड़ने से क्यों मना करते हैं प्रेम का धागा बहुत नाजुक होता है उसे खींचने से वह टूट जाता है एक बार टूट जाने पर फिर वह जुड़ता नहीं अगर जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती है उसमें पहले जैसे संबंध की मधुरता नहीं रहती इसीलिए रहीम प्रेम का धागा टूट न जाए इसका ध्यान रखने के लिए कहते हैं नंबर पाँच साधु पुरुष कैसा होना चाहिए क्यों तो के साधु पुरुष जैसा स्वभाव वाला होना चाहिए सुख फटकते समय अच्छे अपने पास रख लेता है और कचरे को बाहर फेंक देता है इसी उसी तरह साधु को सारयुक्त वस्तु ग्रहण करनी चाहिए और निशासार वस्तु छोड़ देनी चाहिए नंबर छ कबीर जी लालच को क्यों बुरी चीज कहते हैं तो तमो जवाब अँ आपेलो है जहाँ तुम ही जु सको नंबर सात गरीब की हाय के लिए कौन सा उदाहरण दिया गया है तो तेमनों जवाब अलो है प्रश्न नंबर तरन नीचे दिए गए दोहे का भावार्थ लिखिए तो नंबर एक तुलसी इस संसार में भांति भांति के लोग सबसे हिल मिल चल चालिए नदी नाव संयोग। तो जवाब उसे तुलसीदास जी कहते हैं कि इस संसार में तरह तरह के लोग हैं हमें सबसे साथ हिल मिल कर रहना चाहिए जैसे नदी और नाव का संयोग रह, रहता है नंबर बे रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए टूटे से फिर न जुड़े जुड़े गांठ पड़ तो रहीम जी कहते हैं कि प्रेम के धागे को खींच कर मत तोड़ो एक बार टूट जाने पर फिर जुड़ता नहीं और जुड़ता भी है तो उसमें गांठ पड़ जाती है नंबर तीन बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथी को छाया नहीं फल लगे अति दूर तो बड़ा होने से ही किसी का महत्व नहीं बढ़ जाता खजूर का पेड़ बहुत बड़ा है पर उसके बड़े होने से क्या लाभ उससे मुसाफिर को छाया नहीं मिलती और फल भी बहुत ऊंचाई पर लगते हैं प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित दोहो का गान कीजिए और समझिए तो नंबर एक काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में परलय हो हो यगी बहुरी करेगा कब नंबर बे साई इतना दीजिए जामे कुटुंब समय में भी भूखा ना रहू साधु न भूखा जाए नंबर त्रकोसो एक भरोसो, एक बल एक आस विश्वास एक राम घनश्याम हित चातक तुलसी दास नंबर चार सचिव वेद गुरु तीनी जो प्रिय बोली भय आस राज धर्म तन तिनी कर होई बेगी ही नाश नंबर पांच रहीमन वे न मर चुके जे कहो मांगन चाहे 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 उनके पहले वे मुए जिन मुँह निकस नाही प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित भावार्थ वाले दोहों को प्रश्न चार में से ढूंढकर लिखिए जो ये नंबर एक रहीम जी कहते हैं कि दूसरों से मांगने वाले लोगों का मरा हुआ जानो आगे कहते हैं कि वो लोग उनसे भी पहले मर चुके हैं जो मांगने पर अपने मुँह से ना निकल निकालते हैं यानी कि कुछ देते नहीं है तो रहीम वे न मर चुके जे कहूँ मांगन जाए उनके पहले वे मुँह जिन मुँह निकल नहीं नंबर दो मंत्री वेद्य और गुरु यदि किसी आशा में प्रिय बोलने लगे तो समझना चाहिए कि जल्दी ही राज धर्म और शरीर का नाश हो जाएंगे तो जो बहुत सचिव वेद गुरु तिनी जो प्रिय बोलिए भय आस धर्म तन तिनी कर होई बेगी हिनास नंबर त्राम हमें भगवान से यह प्रार्थना करनी चाहिए कि हम इतना दीजिए जिससे कुटुंब का पालन पोषण हो और घर आए साधु संत गरीब कभी भूखा न जाए तो जो अब उसे साई इतना दीजिए जहाँ हमें कुटुम्ब समय में भी भूखा ना रहो साधु न भूखा जाए प्रश्न नंबर छ नीचे दिए गए विषय के बारे में लिखिए जो नंबर एक कभी तो तेना तुमने आपेल जो ते जु सको નંબર બે તુલસીદાસ વિશે પણ અહીં આપેલ છે ત્યાર પછી નંબર ત્રણ રહીમ તો રહીમ વિશે પણ અહીં કેટલાક વાક્યો આપેલા છે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ 10 થી 8 નીચે નવી સ્વઅધ્યયન પોથી આવી છે 2024-25 જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની પીડીએફ અને બુક મળી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક્ટ નંબર ઉપર કોન્ટેક્ટ કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણે ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો પ્રશ્ન નંબર 7 નીચે دیے گئے વિરુદ્ધાર્થી શબ્દો કે સહી જોડવાલે શબ્દકોષ્ટક મેસે ઢૂંઢકર બ વિભાગ મે લખકર ઉદાહરણ અનુસાર ઉન શબ્દો કા વાક્ય મે પ્રયોગ કીજે जो नंबर आदर अनादर स्वकाज परकाज बुरा अच्छा और सत्य असत्य बड़ा छोटा प्रेम नफरत मृत जीवित दूर नजदीक जो नंबर एक आदर अनादर हमें बड़ों का आदर करना चाहिए हमें बड़ों का अनादर नहीं करना चाहिए नंबर बे स्वकाज परकाज हमेशा स्वकाज करना चाहिए हमें हमेशा परकाज करते रहना चाहिए नंबर बुरा, बुरा काम नहीं करना चाहिए सब सचमुच तुम भला आदमी हो नंबर चार सत्य असत्य हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए हमें असत्य का साथ नहीं देना चाहिए नंबर पाँच बड़ा छोटा अहमदाबाद बड़ा शहर है जामनगर छोटा शहर है नंबर छ प्रेम नफरत हमें सबसे प्रेम भाव रखना चाहिए हमें किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए नंबर सात मृत जीवित वो मृत पशु है वो जीवित पशु है नंबर आठ दूर नजदीक मुंबई काफी दूर है सूरत नजदीक ही है प्रश्न आठ अपरिभाषा पूर्ण कीजिए नंबर एक वाक्य में संज्ञा के जिन शब्दों के प्रश्न किया जाए वे प्रश्नवाक्य सर्वनाम कहलाते हैं नंबर बी वाक्य में संज्ञा के जिन शब्दों के प्रश्न किया जाए वे संबंधक सर्वनाम कहलाते हैं प्रश्न आठ ब वाक्य में रेखांकित शब्द प्रश्नवाचक और संबंधवाचक सर्वनाम है इन इन्हें दी गई तालिका में वर्गीकृत कीजिए तो जो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम ने संबंधवाचक सर्वनाम तो प्रश्नवाचक सर्वनाम में कौन किसे क्या किसे किसने अने संबंधवाचक सर्वनाम में जो वह जिसकी जैसी उसकी वह प्रश्न नंबर नौ आप संयुक्त कुटुंब में रहना चाहोगे या विभिन्न વિભક્ત કુટુંબમાં કયો તો તેમનો જવાબ અહીં આપેલો છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અને તમે તમારી નોટબુકની અંદર પણ સારા અક્ષરે લખી શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિશેની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે